जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको ऐसे ऐसे बेवड़ों से मिलाएंगे जिनको देखकर आप अपनी हंसी को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो गाइज आज हम फिर से आपके लिए फनी क्लिप की एक वीडियो और लेकर आ चुके हैं। तो गाइज ये क्या है? इस वीडियो में हम आपको पापा की परियों से लेकर के माँ के मगरमच्छ सभी लोगों से मिलवाने वाले हैं। तो गाइज हमारी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और हाँ, मैं आपसे वादा करता हूँ इस वीडियो को देखकर आप अपनी हंसी को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। मैं नहीं मानता। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में आपको साफ दिखाई दे रहा होगा कि एक कुत्ता बहुत डरा हुआ बहुत तेज से दौड़ रहा है। वजह जानकर हैरान रह जाएंगे। गाइज नॉर्मली आपने तो इंसानों को शूज पहनते हुए देखा होगा, लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसा दिखाने वाला हूं जिसको देखकर आपकी आंखों को विश्वास नहीं होगा। तो आप खुद देख लीजिए। गाइज आप लोगों ने तो बहुत सारी हेयर स्टाइलें देखी होंगी, क्योंकि ये आजकल का सबसे पहला ट्रेंड है। लोग बहुत तरह की कटिंगें कटवाते हैं, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ आपने ऐसी हेयर कटिंग पहले कभी नहीं देखी होगी। नो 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 नो। ये क्या है? अब आप इस क्लिप में देखिए, ये बंदा बेचारा अपनी बंदे के साथ डेट पर आया था, लेकिन इस चूहे ने इसका सारा खेल बिगाड़ दिया। नो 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 नो। गाइस इस बंदे का तो एक ही रिएक्शन होगा, साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। गाइस आप इस क्लिप में देख सकते हैं कि अब ये बंदा दीपावली के माहौल पे अपने पिछवाड़े से रॉकेट उड़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसकी वजह कुछ और ही हो जाता है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। क्या आप लोगों में से किसी ने ऐसा ही अतरंगी दिमाग लगाया है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और हाँ, वीडियो अभी खत्म नहीं हुई है, लास्ट तक जरूर देखिएगा, अभी तो बहुत मजे बाकी हैं। अगर वीडियो देखने में मजा आ रहा है तो प्लीज हमारी इस मेहनत को देखते हुए हमारी इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस जब आप इस क्लिप में देखिए, यह लड़की किसी बात में बहुत खुश हो जाती है। उसको हंसते हुए बिल्कुल भी ये याद नहीं रहता कि उसके सामने वाले दांत नहीं हैं, और वह काफी शर्मा जाती है। लेकिन आगे कुछ हुआ यूं। नो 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 नो। कौन है? कहाँ से आते हैं? गाइज आपने वो वाला गाना तो सुना ही होगा, लेके मेरी काली काली कार डार्लिंग। तो देरी क्यों, हमने आपके लिए ऑर्डर करके काली काली कार बनवाई है, आप भी देखिए। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अब पेश है आपके सामने नए बैट की टेस्टिंग। आप लोगों को मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। नो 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 नो। ये क्या है? ये क्या है? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अब आप लोग इस बंदर को देखिए, इस बंदर से मिलिए, इसके कारनामे भी देखकर आपको हंसी रुकेगी नहीं। हगरी गैंग, मजा आया। अब आप इन बच्चों को देखिए, इनके कारनामे देखकर आपकी हंसी रुकेगी नहीं। मुझे नींद आती
गाइस, जो लोग थोड़ी सी बड़ाई पे हवा में उड़ने लगते हैं उनका एक खास सबूत आपके लिए है। अगर आपने कभी बाइक चलाई होगी तो स्टंट के बारे में ज़रूर सोचा होगा, लेकिन ये आपके लिए कितना घातक हो सकता है आप खुद देख लीजिए। भाई आगे वाला टायर ऊपर कर ले पूरा। खत्म। बाय टाटा गुड बाय गया। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अब आप भी देख लीजिए, इनके गांव के तालाब का पानी इतना स्वच्छ है कि आप पी भी सकते हैं। हेलो दोस्तों, तो यार भाई ये है हमारे गांव का बांध और यहाँ का पानी इतना साफ है कि यहाँ के पानी को आप पी सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस, जब आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा कि हम लोगों को वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो इस मेहनत को देखते हुए प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत के बाद हम लोग क्लिप को इकट्ठा कर पाते हैं और उसके बाद आपके लिए एक वीडियो बनाते हैं। तो हमारी इस मेहनत को देखते हुए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए हमेशा नई नई फनी वीडियोस मैं हमेशा लाता रहता हूं। तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।